नमस्कार, आप देख रहे हैं चैत्र रथ। आज दुनिया पहले के मुकाबले काफ़ी एडवांस हो चुकी है। पहले जहां कई तरह की भ्रांतियां दुनिया को पिछड़ा बनाकर रखती थी, वही समय के साथ लोग पढ़े लिखे बनते गए। ऐसे में उन्होंने कई कुप्रथाओं को मानने से इनकार कर दिया। लेकिन आज भी कुछ ऐसे लोग हैं जो इन कुप्रथाओं को सीने से लगा कर रखे हुए हैं। उनके मुताबिक इन रिवाजों की वजह से ही उनकी पहचान है, भले ही इसके लिए उन्हें खून के रिश्ते ही शर्मसार करके क्यों नहीं करने पड़े। कुप्रथाओं की बात करें तो इसमें बांग्लादेश के एक समुदाय का जिक्र जरूर आता है। इस समुदाय में बाप बेटी के रिश्ते को कलंकित किया जाता है। जी हाँ, जिस बाप के सीने से लगकर बेटी खुद को हर तरह की समस्याओं से मुक्त महसूस करती हो, उसी बाप से यहां बेटियां डरती है। इसके पीछे वजह है कि बेहद डरावनी वजह है। दरअसल बांग्लादेश के इस समुदाय में जैसे ही बेटी जवान होती है, उसका बाप ही उसका शौहर बन जाता है। हम बात कर रहे हैं बांग्लादेश के मंडी जनजाति की। इस जनजाति में बेहद अजीबोगरीब प्रथा सदियों से चली आ रही है। मुस्लिमों की यह जनजाति अपनी बेटी के साथ ही शादी करती है। यहां अगर कोई महिला कम उम्र में विधवा हो जाती है तो मर्द उससे दूसरा निकाह कर लेता है। इस निकाह में वो उसे पत्नी के सारे अधिकार देता है, उसका भरण पोषण करता है। लेकिन अगर महिला की पहली शादी से कोई बेटी है तो वो उसके जवान होते ही उससे भी निकाह कर लेता है। इसी शर्त पर वो विधवा को सुहागन बनाने को तैयार होता है। यानी जो बच्ची कम उम्र में उसे अब्बा जान कहकर बुलाता है, बाद में वही मर्द उसका शौहर बन जाता है। मंडी जनजाति के मर्द इस कुप्रथा को सदियों से मानते आ रहे हैं। उनका तर्क है कि इस रिवाज की वजह से वो दो महिलाओं का जीवन संवार देते हैं, पहले विधवा मां की और बाद में उसके बेटी की। लेकिन इस कुप्रथा ने आज तक कई बच्चियों की जिंदगी तबाह कर दी है। मंडी जनजात की अरोला नाम की लड़की ने इस कुप्रथा का खुलकर विरोध किया था। उसने बताया कि जब वो बेहद छोटी थी तब उसके पिता का देहांत हो गया था। तब उसकी मां ने एक अन्य मर्द से शादी की थी। अरोला ने पिता समझ उसे इज्जत दी थी, लेकिन जब वो जवान हुई तो उस सौतेले बाप ने उससे शादी कर ली और उसकी इज्जत लूट ली। इस कुप्रथा पर आपकी क्या राय है, कमेंट कर आप जरूर बताइए। तो मिलते हैं एक नई न्यूज के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।